हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम बात करेंगे गाड़ी से अनयूजुअल नॉइज स्क्वीकिंग की आवाज़ कहाँ से आती है, क्यों आती है और हम इसको रिपेयर कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि आवाज़ कैसी होती है। जो ये आवाज़ आती है, ये आवाज़ इंजन बेल्ट से आती है। यहाँ से इंजन बेल्ट का काम होता है, जो इंजन क्रैंक पुली होती है उससे ड्राइव को अल्टरनेटर, कंप्रेसर और वाटर पंप पर ट्रांसफर करता है, जिसकी मदद से हमारी तीनों चीज मूव करती है, रोटेट करती है। अब बात करते हैं कि आवाज़ आती क्यों है। ज़्यादा चलने की वजह से जो हमारी ये बेल्ट है, कंप्रेसर बेल्ट या अल्टरनेटर बेल्ट भी कह सकते हैं, ये लूज हो जाती है और फिर इसमें आवाज़ आनी शुरू हो जाती है। दूसरा कारण ये होता है कि इंजन के आसपास टेम्परेचर ज़्यादा रहता है। टेम्परेचर ज़्यादा होने की वजह से जो बेल्ट होती है, रबर की बनी होती है, इसकी प्रॉपर्टी धीरे धीरे लूज होने लगती है और इसमें क्रैक पड़ने लगते हैं और इसकी वजह से आवाज़ आती है। तीसरा कारण यह होता है कि बेल्ट के अंदर ग्रूव्स बने होते हैं, लाइन टाइप ग्रूव्स होते हैं, ज़्यादा चलने की वजह से घिस जाते हैं और फिर बेल्ट पुली पर स्लिप होने लगती है, जिससे आवाज़ आनी शुरू हो जाती है। अब हम बात करते हैं कि हम इसको ठीक कैसे कर सकते हैं। अगर हमारी जो कंप्रेसर की बेल्ट है ये टाइट है और फिर भी आवाज़ आ रही है, तो हम पुली और बेल्ट के बीच में थोड़ा ग्रीस लगाकर इसको ठीक कर सकते हैं। अगर हमारी ये इंजन की जो बेल्ट है ये लूज हो गई है, तो हम टेंशनर की मदद से इसको टाइट कर सकते हैं और आवाज़ को बंद कर सकते हैं। अगर टेंशनर अपनी लिमिट पर पहुंच चुका है तो हमें फिर बेल्ट को चेंज ही कराना पड़ेगा। तो दोस्तों, ये थे इंजन बेल्ट से रिलेटेड कुछ जानकारी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।